बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो में पेपर कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें चाइल्ड अटेंडेंट का पेपर था, डिस्पेंसर, जूनियर क्लर्क। इसका रिज़ल्ट कब आएगा, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है अगला सवाल है कि इसका रिज़ल्ट कब आएगा, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसका मेरिट, इसमें किस तरह शॉर्ट लिस्टिंग होगी इंटरव्यू के लिए। उसके अलावा जूनियर क्लर्क का जो टाइपिंग टेस्ट है उसके हवाले से, चाइल्ड अटेंडेंट के इंटरव्यू के हवाले से। पिछले साल 2025 में चाइल्ड अटेंडेंट की 69 वैकेंसी थी और उसमें मैंने ख़ुद टेस्ट दिया था और मेरे मार्क्स जो थे वो 66 थे, 66। और मैं इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट हुआ था। उसके हवाले से आपको अपडेट्स, हम पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा, उसके हवाले से अपडेट शेयर करेंगे। आपको जो सीट वाइज है मैं आपको बताऊँगा कि इसके हवाले से आपके कितने नंबर अगर बनते हैं तो आप इंटरव्यू की तैयारी स्टार्ट कर दें। एक्सपेक्टेड अभी जो है हमारे पास 19 जून को पेपर हुए थे, 20 जून को पेपर हुए थे। 19 जून को अटेंडेंट और असिस्टेंट ORC को हुआ था, 20 जून को भी चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिस असिस्टेंट को हुए थे, और 21 को चाइल्ड अटेंडेंट के, वार्डन के, जूनियर क्लर्क के पेपर हुए हैं। और अभी जो है हमारे पास जो रिज़ल्ट है इसके हवाले से आपके साथ अपडेट शेयर करेंगे। ये तमाम अपडेट्स आपको इसके हवाले से मिल जाएंगी। हमारे साथ साथ आप जुड़े, हमारा व्हाट्सएप जो ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ पे आपको ये तमाम अपडेट्स हम फराहम करते रहेंगे टाइम टू टाइम इसके हवाले से, रिज़ल्ट के हवाले से। तो अगर आपने किसी भी पोस्ट का पेपर दिया है, इनमें से अगर चाइल्ड अटेंडेंट का दिया है, डिस्पेंसर का, रिलीजियस टीचर का, असिस्टेंट ORC का, वार्डन का, हेल्पलाइन असिस्टेंट का, या इनमें से नेक्स्ट हमारे पास जो पोस्ट हैं स्टोर कीपर, जूनियर क्लर्क, सोशल पर्सनल असिस्टेंट, टीचर, केयर टेकर, अकाउंटेंट, नर्स और चाइल्ड सुपरवाइज़र, इनमें से किसी का भी पेपर दिया तो आप इनमें, मैं तमाम पोस्टों के हवाले से आपके साथ डिस्कशन अभी करूंगा स्टार्ट से आखिर तक। तो आप तमाम ने इनसे कंटेक्ट में रहना है। सबसे पहले चाइल्ड अटेंडेंट के हवाले से बात करेंगे। चाइल्ड अटेंडेंट की मेल की जो सीट थी वो जो है वो 45 थी हमारे पास, और फीमेल की 61 थी, और मेल की 50 सीट्स थी। ठीक है, इसमें ऊपर मेरिट की थी। इस पर एक सीट पे जो कैंडिडेट बुलाए जाएंगे वो आपके 5 कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे इंटरव्यू के लिए। एक सीट पे 5 लोगों को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो 50 हैं तो फिर 5 को मल्टीप्लाई करें तो आपको 250 कैंडिडेट राउंड अबाउट, उससे कम ज़्यादा बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए। मेल और फीमेल जो है वो 310 के करीब जो है कैंडिडेट्स वो बुलाए जाएंगे इंटरव्यू के वास्ते। और इसके मार्क्स मानने, अगर 50 नंबर का पेपर था आपका, तो जिनके 30+ मार्क्स हैं तो उन पर ब्राइट चांसेस हैं। उसके अगर 100 नंबर का पेपर था तो जिसको 60+ है, 60 से ज़्यादा, उसके ब्राइट चांसेस है इसके हवाले से। नेक्स्ट है हमारे पास इसके हवाले से, इसका जो रिज़ल्ट है वो मैं तमाम चीज़ें आपको बाद में शेयर करूँगा। अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो भी इस वीडियो में शेयर करेंगे आपके साथ। तमाम चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे। डिस्पेंसर की 2 सीट थी मेल की, इसका जो है 10 to 15 कैंडिडेट्स बुलाएंगे, और फीमेल के लिए 3 हैं तो 15 to जो है 20 कैंडिडेट्स बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए। इसका मेरिट जो है वो हाई रहेगा। ठीक है, 70+ के करीब इसका मेरिट एक्सपेक्टेड है, क्योंकि इसमें सीट्स बहुत कम है। रिलीजियस टीचर की 1 सीट थी मेल की, और फीमेल की 4 थी। इसका मेरिट जो है वो भी 75+ रहेगा मेल का, और फीमेल का भी इसी तरह 70+ के एक्सपेक्टेड है। फिर असिस्टेंट ORC की 4 मेल की सीट्स थी, और मेल के जो है वो 25 to 30 कैंडिडेट्स बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए, और फीमेल के 5 to 10 कैंडिडेट्स बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए असिस्टेंट ORC में। और इसका जो मेरिट है ये भी हाई रहेगा, 70+ के एक्सपेक्टेड है। वार्डन जो थी वो मेल की 25 सीट्स थी, तो इस पे जो है आपके 150 के करीब कैंडिडेट्स बुलाएंगे, और जो फीमेल की थी 28 थी, तो इसमें भी 202 के करीब कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट एक्सपेक्टेड हो गए। ठीक है, इसका मेरिट जो है वो 65 to 70 के दरमियान एक्सपेक्टेड आपका रहेगा, 65 to 70 के दरमियान। ठीक है, उसके बाद हेल्पलाइन असिस्टेंट की 3 सीट्स थी। मेल के 15 to 20 कैंडिडेट बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए, और फीमेल की 1 सीट थी, तो इसमें 10 कैंडिडेट्स राउंड अबाउट बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए जो हेल्पलाइन असिस्टेंट। इसका मेरिट भी 75+, 70+ रहेगा। उसके बाद हमारे पास सीट है चाइल्ड सुपरवाइज़र की। चाइल्ड सुपरवाइज़र के जो है 22 मेल की थी, और 25 फीमेल की थी। 22 में से जो कैंडिडेट्स हैं वो आपके 110 to 50, 120 के कैंडिडेट्स बुलाएंगे। नंबर सेम होते हैं इसलिए वो ज़्यादा कैंडिडेट बुला लेते हैं। नंबर अगर सेम हो तो हर कैंडिडेट अगर 10 से 15 कैंडिडेट के नंबर 66 आ रहे हैं, 70 आ रहे हैं, तो उन सबको बुला देंगे इंटरव्यू के लिए। और फीमेल कैंडिडेट्स को भी इस तरह 110 to 115, 20 कैंडिडेट्स बुलाएंगे। इसका मेरिट भी 65+ ही एक्सपेक्टेड है, 65+ एक्सपेक्टेड है चाइल्ड सुपरवाइज़र का। फिर हमारे पास नर्स का आता है जिसमें 70 सीट्स फीमेल की, इसके लिए 50 to 60 कैंडिडेट्स बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए, और इसका मेरिट भी 70+ एक्सपेक्टेड होगा, क्योंकि जिस तरह सीट्स के आवाज़ में आपके साथ मेरिट डिस्कस कर रहा हूँ। फिर अकाउंटेंट की 5 सीट्स थी,
इसमें 25 to 30 कैंडिडेट्स बुलाएंगे और इसका मेरिट भी आपका रहेगा 70+ ही इसका एक्सपेक्टेड है। उसके बाद केयर टेकर की 2 सीट्स हैं, इस पर 10 to 15 कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए होंगे और इसका जो मेरिट है वो भी आपका जो है 70+ रहेगा। फिर टीचर की 2 सीट्स थी, मेल की 15 to 20 कैंडिडेट्स बुलाएंगे और जो फीमेल की थी इसमें जो आपके हैं वो 100 के करीब या 70 के करीब कैंडिडेट बुलाएंगे और इसका जो मेरिट है फीमेल का वो थोड़ा सा कम होगा और मेल का थोड़ा सा हाई होगा, 70+ होगा फीमेल का और मेल का 65+ एक्सपेक्टेड है। फिर सोशल प्रोटेक्शन असिस्टेंट की 26 सीट्स थी, इसमें आपके 200 के करीब कैंडिडेट्स बुलाएंगे इंटरव्यू के हवाले से और इसका जो मेरिट है ये भी 65 to 70 के दरमियान एक्सपेक्टेड है। फिर आता है जूनियर क्लर्क का, इसका जो है वो टाइपिंग टेस्ट भी होना है, आपका सामने मेंशन है। इसके लिए जो है एक सीट पे 10 कैंडिडेट्स को बुलाएंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो 28 सीट्स हैं तो 300 के करीब कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्ट होंगे। फिर टाइपिंग टेस्ट जो पास करेंगे उसके बाद शॉर्ट लिस्ट होंगी और उसके बाद जो है 150 कैंडिडेट्स राउंड अबाउट इसके बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए। तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो आपका होगा, ठीक है। जब आपका रिजल्ट आएगा टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ इंटरव्यू के दिन ही आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। स्टोर कीपर का है, स्टोर कीपर की 2 सीट्स थी तो इसको 15 to 10 कैंडिडेट्स बुलाएंगे और इसका मेरिट 75+ रहेगा। और जो है जूनियर क्लर्क का ये मेरिट है, इसका जो मेरिट है वो 60 to 70 के दरमियान एक्सपेक्टेड है जूनियर क्लर्क का मेरिट और इसका टाइपिंग टेस्ट भी यही आपका होगा 25 बार पर जिसकी ज़्यादा टाइपिंग स्पीड होगी वो फोकस करें। आप इन तमाम पोस्टों के हवाले से जूनियर क्लर्क चाहे इनके इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से, इसके रिजल्ट के हवाले से हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर इनमें से किसी पोस्ट का भी आपने पेपर दिया है तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें ऑलरेडी 500 करीब कैंडिडेट्स ऑलरेडी हमारे पास शामिल हो चुके हैं। इसका जो रिज़ल्ट है ये 21 जून का आपका लास्ट जो है पेपर हुआ है। तो इसका जो आपका रिज़ल्ट है वो जुलाई के जो है 3rd वीक में आपका एक्सपेक्टेड है। 20 से 30 जुलाई के दरमियान आपका जो है 20 से 30 जुलाई के दरमियान आपका रिज़ल्ट जो है आ जाएगा। और जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था, मैं 4 टेंडर का पेपर दिया था, मेरे 66 मार्क्स थे और मुझे इंटरव्यू साल निकाल की थी। इंटरव्यू के बाद फिर डॉक्यूमेंट सेंड किए थे हार्ड में पोस्ट ऑफिस के थ्रू 3 कॉपीज़ ऑफ ई डॉक्यूमेंट। उसके बाद इंटरव्यू के लिए हम लाहौर गए थे, तो वहाँ पर हमारा इंटरव्यू था। जनरल जो मुझसे इंटरव्यू में क्वेश्चन हुए थे कि चार्ट अटेंडेंस की ड्यूटीज़ क्या होती हैं, चार्ट अटेंडेंस की क्या ड्यूटीज़ होती हैं, उसके अलावा आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, पर्सनल क्वेश्चन आप क्या करते हैं, आपकी एजुकेशन क्या है। वहाँ पे आपको पहले जो है हमारे पास हमारी क्वालिफिकेशन देखी गई, उसके मार्क्स ऐड किए गए, चीज़ें देखी गई, जिनकी क्वालिफिकेशन ज़्यादा है उनके मार्क्स तरह वो करते हैं। तो आपका जो है इंटरव्यू वो लाहौर में चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो खुद हमारा लिया था। आपको भी एक्सपेक्टेड है कि वो खुद ही इंटरव्यू के हवाले से लेंगे। इसके इंटरव्यू के हवाले से मज़ीद जो है ये हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस था, मेरिट मैंने आपके साथ शेयर किया, कैंडिडेट शेयर किए, कितने बुलाएंगे, ये तमाम चीज़ें और तमाम सीटों का हमने आपके साथ इसमें डिस्कस किया है। मज़ीद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसमें आपको मज़ीद इंशाल्लाह अपडेट्स मिलती रहेंगी इसके हवाले से और डिफरेंट जॉब्स के हवाले से। तो जो भी इस पर नए हैं इसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स आपको साथ इसमें शेयर करते रहें साथ साथ टाइम टू टाइम। और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसको लाजमी ज्वाइन करेगा अगर आपने इस पोस्ट का पेपर किसी भी पोस्ट का पेपर दिया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो बेस्ट ऑफ लक टू ऑल कैंडिडेट जिनका पेपर हुआ है। उम्मीद है तमाम दोस्त जिन्होंने तैयारी की होगी इंशाल्लाह अगर आपको नसीब में हुई तो आपको इंशाल्लाह ये जॉब मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, अपने लिए भी दुआ कीजिएगा और तमाम जो बेरोज़गार हैं उनके लिए भी दुआ कीजिएगा और इंशाल्लाह आपके लिए बेहतर होगा।